स्टेयरिंग लॉक ऑन लॉक, वेटिंग टाइम ओवर। ये भी अगर एरर आ रहा हो तो आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी, लेकिन उसके लिए ये होता है कि चेक इंजन गाड़ी की आती है, गाड़ी डायग्नोज होती है, इंजन में डायग्नोज होती है, लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं होती। लेकिन इसमें देखेंगे हमारी गाड़ी डायग्नोज ही नहीं हो रही, इसके ECM में गाड़ी डायग्नोज नहीं हो रही। यहाँ से मैं देखें प्रेस करूँगा तो लाइट पे ग्रीन हो रही है, लाइट आप देख रहे हैं ग्रीन हो रही है, लेकिन गाड़ी स्टार्ट इसलिए नहीं होगी क्योंकि PND का सिग्नल ही नहीं जाएगा, गाड़ी ECM स्कैन ही नहीं होगा, तो फिर ये मुकम्मल सर्किट जो है वो काम ही नहीं करेगा। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम दोस्त बिल्कुल खैरियत से होंगे और तमाम नए आने वाले दोस्तों को अपने चैनल फॉल्ट कोड विद हमजा में वेलकम करता हूँ। ये जो आप गाड़ी देख रहे हैं ये मेरे पास लेक्सिस है GS 350। इसमें प्रॉब्लम आ रही है, देखें इसमें लाइट जो है PND की लाइट जो है नहीं शो हो रही और गाड़ी सेल्फ नहीं ले रही इधर से। तो तो एक और बात आप देख रहे हैं, गाड़ी को मैंने डायग्नोज किया हुआ है ECM में, ECT में और RCC और EOBD यानी यूरोपियन OBD डायग्नोस्टिक में ये गाड़ी डायग्नोज नहीं हो रही। तो उसको स्टेप वाइज इंशाल्लाह चेक करते हैं और फॉल्ट को क्लियर करते हैं। ये आप देख रहे हैं, यह इसका ECM लगा हुआ है, इसका फ्यूज़ बॉक्स के साथ ये वाला। और सबसे पहले जो हमने काम करना है वो हमने काम करना है कि इसके जितने भी फ्यूज़ हैं वो सब हमने पहले चेक करने हैं। ये जो आप तीन बड़े फ्यूज़ देख रहे हैं, ये एक EFI का एक फ्यूज़ है, एक फ्यूल पंप का और एक इंजेक्टर का फ्यूज़ है। तो ये तीनों फ्यूज़ बिल्कुल ओके है। अब बाहर के फ्यूज़ आपने चेक कर लिए जो इंजन कंपार्टमेंट के साथ लगे हुए हैं। अब जो दूसरे फ्यूज़ हैं वो इसके इनसाइड लगे हुए हैं, तो वो भी हम दोनों चेक करेंगे, क्योंकि जब आपकी गाड़ी डायग्नोज नहीं हो रही होती, ECM में डायग्नोज नहीं हो रही, तो फिर हमने स्टेप वाइज सारी चीज़ें चेक करनी है। तो उसका सबसे पहला स्टेप यही है कि आप इसके जितने भी फ्यूज़ हैं वो सब चेक करें। तो ये आप देख रहे हैं कि बाहर के जितने भी फ्यूज़ हैं ये तकरीबन ठीक हैं सारे, और ये मेन फ्यूज़ सारे ओके हैं। अब हम इनसाइड चेक करेंगे, तो ये इसके इनसाइड लगे हुए हैं और ये भी जितने भी फ्यूज़ हैं ये भी सारे ओके हैं। अब इसके फ्यूज़ में कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही, के अंदर के और बाहर के फ्यूज़ सारे ओके हैं। अभी हम इसके कंप्यूटर की पल्स वगैरह चेक करेंगे और इसके करंट वगैरह सब चेक करेंगे। तो चलते हैं अपनी वायरिंग डायग्राम के दरमियान। मैं सिस्टम पर आ चुका हूँ, यहाँ से मैं जी ऑल डाटा अपना ओपन करता हूँ। यहाँ से ये मेरा वायरिंग डायग्राम का जो सॉफ्टवेयर है, तो ये हमारी 2007 मॉडल की गाड़ी है। यहाँ से जी मैं मॉडल सेलेक्ट करूँगा, ये साथ में आपको ऑल डाटा की भी ट्रेनिंग थोड़ी हो जाएगी ये वीडियो देखने पर। देखें 2007 मॉडल, यहाँ से मैं जाऊँगा जी लेक्सिस में, ये लेक्सिस होगा। इधर आप देखेंगे GS 350, ये हमारी GS 350 है। ये ऑल व्हील ड्राइव है और ये रियर व्हील ड्राइव है, तो आप अपनी गाड़ी के हिसाब से सेलेक्ट करें। तो ये रियर व्हील है, तो यहाँ से मैं रियर व्हील सेलेक्ट करूँगा। 2GR इसमें इंजन आ रहा है, देखें FSC V6, ये यहाँ से मैं सेलेक्ट करूँगा इसको। और यहाँ से जी डायग्राम, एरर वगैरह नहीं है क्योंकि हम सीधा जाएंगे डायग्राम, हमारी गाड़ी स्कैन ही नहीं हो रही, तो कम्युनिकेशन ही नहीं कर रही हमारे कंप्यूटर के साथ। अभी देखते हैं क्या प्रॉब्लम इसकी वायरिंग में आ रहा है या इसके कंट्रोल मॉड्यूल में आ रहा है, इंजन कंट्रोल मॉड्यूल में आ रहा है। तो ये जी इसकी वायरिंग आ रही है, इसका इंडक्स है, वायरिंग इंडक्स, यहाँ से इसकी वायरिंग सारी आ चुकी है जी। ये जी इसकी ये फ्यूज़ वगैरह है यहाँ। हाँ, ये आप वायरिंग देखेंगे तो ये इस तरीके से वायरिंग इसकी आ रही है। ये देख रहे हैं, यहाँ से एक एक पार्ट आपको मिलेगा। ये AF की रिले है, इस पर देखो लगाएंगे, क्लिक करेंगे तो इसकी ये वायरिंग आएगी नीचे। ये थोड़ा सा मैं आपको यहाँ से निकाल के चेक करा देता हूँ, ये इसकी अभी सही तरीके से आ रही। तो ये अमेरिकन गाड़ी है, ये अमेरिकन कनाडा में यही इस्तेमाल हो रही है। तो यहाँ से मैं ये देखें इंजन कंट्रोल फॉर 2GR FAS, यहाँ पर इसकी वायरिंग है। तो वायरिंग में इसमें बहुत ज़्यादा कनेक्टर हैं, देखिए इसमें 1 2 3 4 5 और 6, इसमें 6 कनेक्टर हैं इसके कंप्यूटर के। तो बेस्ट हाल यही है कि मैं जिधर जिधर इसकी करंट आ रही है वो मैं लिख रहा हूँ और बाद में इंशाल्लाह फिर आपको बताता हूँ कि इसमें कौन कौन सी करंट आएगी और कहाँ कहाँ इसका ग्राउंड आएगा। तो अभी मैं लिख रहा हूँ, ये देखेंगे तो बहुत ज़्यादा वायरिंग है यहाँ, फिर आपको सही समझ नहीं आएगी और कन्फ्यूजन होगी। तो यहाँ से पहले मैं लिख लेता हूँ और बाद में चेकिंग के दौरान आपको बताता हूँ कि कहाँ पर इसका ग्राउंड और कहाँ कहाँ इसकी अर्थ आएगी। तो ये मैंने कुछ निकाले हैं जी इसके 6 ग्रिप में से, जहाँ जहाँ इसकी प्लस आएगी और जहाँ जहाँ माइनस आएगी वो मैंने निकालनी है। ये देखेंगे A6 है, E6 है, E8 है, E45 है और E7 ग्रिप है। ये आप देखें E45 में भी एक माइनस है, तो ये माइनस लिखा हुआ और ये 5 नंबर वायर में, 3 नंबर वायर में, 7 नंबर वायर में, 3 नंबर वायर में। तो कैसे पता लगेगा कि E6 E8 कौन सा ग्रिप है? तो यहाँ पर आप गौर करेंगे तो यहाँ निकाल रहा हूँ, क्योंकि इसके ग्रिप ज़्यादा हैं तो इसलिए वायरिंग मैंने नहीं निकाली आपको दिखाने के लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी, बाद में फिर आप लोग इंटरेस्ट भी नहीं करते और वीडियो स्किप करते हैं, तो उसका फ़ायदा नहीं है। डायरेक्ट जो है वो मुद्दे पर आते हैं। तो ये जी आप देखेंगे, ये यहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले लें इसका, यहाँ से वीडियो का एक स्क्रीनशॉट ले लें। देखें
A6 ग्रिप है, A7 है, E45 है, E6 है, E7 है और E8 है। ये सारे कनेक्टर्स हैं और ये इसकी यहाँ जहाँ जहाँ इसकी प्लस माइनस आनी है ये मैंने लिखी हुई है। और यहाँ पर सबसे पहले A6 में जाएंगे। देखिए E6 में सबसे पहले हम जाएंगे, ये इसका डिज़ाइन है, सबका देखें डिज़ाइन अलग अलग है, इसका डिज़ाइन अलग है, इसका अलग है, इसका अलग है, इसका अलग है, तो सबका डिज़ाइन अलग अलग है ताकि आसानी से आपको कन्फर्म हो सके कौन सा ग्रिप मैंने चेक करना। तो E6 में हमने 2 प्लस हैं, 1 माइनस है, 2 नंबर पर 17 नंबर पर इग्निशन की है और 24 और 25 ये कैन हाई की 25 और कैन लो की 24 है। तो सबसे पहले हम अर्थ करंट और कैन की सप्लाईज चेक करेंगे क्योंकि हमारा लास्ट कम्युनिकेशन आ रहा है कि हमारा जो कंट्रोल मॉड्यूल है वो काम ही नहीं कर रहा। तो सबसे पहले मैं आपको लेके चलता हूँ और इसकी वायरिंग चेक करते हैं, सप्लाईज इसकी चेक करते हैं। वायरिंग ये इसकी अर्थ करंट मैंने लिखी हुई है और ये इसके कनेक्टर दे रहे हैं। ये फ़ोटो मैंने ली हुई है अपने आईपैड पर। तो यहाँ पर हम चेक करते हैं जी एक ग्रिप पर। ये देखेंगे सबसे पहले हमने A6 कौन सा है, A6 ये वाला डिज़ाइन का हमारा कनेक्टर है। तो ये इसके कनेक्टर से मैंने निकाले हुए हैं। तो ये देखेंगे जी ये हमारा A6 का कनेक्टर है। ये आप देखेंगे यहाँ से गौर करेंगे तो ये डिज़ाइन ये सेम ये डिज़ाइन है इसका। तो यहाँ पर हमने क्या क्या चेक करने हैं, यहाँ पर देखें 4 नंबर करंट है और 6 और 5 जो है ये 5 6 जो है ये आउट निकलेगी। जैसे ही हम स्विच ऑन करेंगे तो आउट निकलेगी, ये EFI की रिले में जाएगी ये करंट। और इसमें 2 नंबर माइनस है और जो 17 नंबर है 17 नंबर है इसमें IG आएगी। इग्निशन ऑन करेंगे तो इसमें करंट आएगी। और 24 और 25 जो है इसमें कैन हाई और कैन लो की है। तो सबसे पहले ये कनेक्टर हम चेक करेंगे, ये कनेक्टर हम सबसे पहले चेक करते हैं, इसमें सप्लाईज वगैरह टेस्टर मैंने लगा दिया हुआ है। सबसे पहले हम जाएंगे जी 2 नंबर, इसमें आप देख रहे हैं ये 2 नंबर में आ रहा है, 2 नंबर ये इसका ग्राउंड है। तो ये इधर भी आप देखेंगे 1 नंबर खाली है, 2 नंबर ग्राउंड है। तो सबसे पहले टेस्टर में लगाऊंगा जी इधर, ये आप देख रहे हैं ये ग्राउंड इसमें आ रहा है 2 नंबर। यहाँ से 4 नंबर जो वायर देखेंगे तो देखें 1 2 3 नंबर खाली है और 4 नंबर ब्लू कलर की वायर है। ये जी 4 नंबर पर हम लगाते हैं अपनी ब्लू कलर की वायर में। ये आप देखेंगे तो ये 12 वोल्ट इसमें आ रहे हैं। ये जो आप देख रहे हैं 5 और 6, ये 5 और 6 हमारा आउटपुट निकलेगा जो इसकी वायर में जाएगा। अभी आपके सामने लगा के चेक करा देता हूँ जी ये इसमें, ताकि बाद में मैं समझ कर कोई कन्फ्यूजन नहीं आपको रहनी चाहिए। इधर मैं लगाता हूँ और आपको समझ आ जाएगी कि ये कहाँ पर लगेगा। तो मैं अभी लगा के आपको चेक कराता हूँ। देखिए अभी मैं चेक कराता हूँ आपको। तो अभी ये इसमें कोई चीज़ नहीं है, ये बाद में ना कहिएगा कि ये सर ने सही बताया नहीं है। ये देखेंगे तो अभी ग्राउंड है इसमें भी और ये 5 नंबर वायर में भी अभी ग्राउंड है। ये मैं लगा के चेक कराता हूँ आपको, ये इसमें भी ग्राउंड है। देखिए दोनों वायर में भी ग्राउंड आ रहा है। अभी मैं लगाता हूँ और इसकी आउटपुट जैसे स्विच ऑन करेंगे तो आउटपुट इसमें जाएगी, रिले ऑन होगी। फिर मैंने लगा दिया है, इग्निशन में ऑन करूँगा इधर से। ये आप देख रहे हैं इग्निशन इसकी ऑन है, इग्निशन इसकी मैंने ऑन की है। और यहाँ से जी हम चेक करेंगे तो 2 ही ग्रिप सिर्फ मैंने लगाए हैं। ये देखें 5 नंबर, ये थोड़ा सा देखें इसमें भी 12 वोल्ट आउटपुट निकल रही है कंप्यूटर से और इधर भी 12 वोल्ट आउटपुट निकल रही है। तो ये ग्रिप में ये दोनों में निकल गया। अभी मैं आपको ये देखें, अभी इसमें 4 नंबर भी हो गया, 5 6 भी हो गया, 2 नंबर इसमें अर्थ भी होगी। अब हम जाएंगे 17 नंबर वायर जो कि हमारी इसके प्लस आएगी। 17 किधर बन रही है देखें, A6 की 17, ये 7 के बिल्कुल नीचे ये 17 नंबर है। तो यहाँ पर मैं 17 नंबर भी जो चेक करूँगा जी। मैंने देखें ये 7 का बिल्कुल नीचे लगाया हुआ है। तो ये इग्निशन है हमारी जी। तो इस ग्रिप में अभी हमारी अर्थ करंट सब हो गई हैं। अभी 24 और 25 ये देखेंगे बिल्कुल 17 के नीचे जो 24 और 25 है कैन हाई और कैन लो की। तो ये वायरें कैन हाई की, या ब्लैक देख रहे हैं और वाइट देख रहे हैं, ये ब्लैक और वाइट, ये वायरें ब्लैक और वाइट ये हमारी कैन हाई और कैन लो की है। तो इसको मैं आपको चेक कराता हूँ जी। ये जी मैंने लगा दिया। देखें ये इसमें देखें ये आ रहे हैं जी 2.4 2.3 इसमें आ रहे हैं। तो यहाँ पर ये कैन हाई की मैं लगाता हूँ। देखें इसमें भी ये 3.1 3.49 आ रहे हैं, यानी ये दोनों मिला के 5 वोल्ट होने चाहिए। कैन की वायरिंग के हमारे वोल्टेज आ रहे हैं, यानी कैन की सप्लाईज इसमें आ रही हैं। तो मसला कैन में नहीं है। तो इस ग्रिप में हो गया। अभी जाएंगे E6 कौन सा है, E6 ये डिज़ाइन है हमारा जी। E6 ये वाला हमारा E6 में 1 और 2 माइनस है। तो E6 में सबसे पहले निकालता हूँ। E6 का ये डिज़ाइन है और ये E6 मेरे पास है। इसमें 1 और 2 हमारी ग्राउंड है। तो यहाँ से E2 जो है दोनों वायरें मैं चेक करूँगा जी। ये आपके सामने ये 1 नंबर और ये जी 2 नंबर, तो दोनों ग्राउंड इसमें हो गए। अभी ये कनेक्टर भी हो गया। अभी हम E8 में जाएंगे। E8 में आप देखेंगे
तो 4 5 6, ये 4 और जो 4 और 6 जो है माइनस है और 5 इसमें प्लस है। तो ये E8 ग्रिप कौन सा है, ये E8 ये ग्रिप है, ये आप देख रहे हैं E8। तो यहाँ से मैं E8 भी आपको चेक कराता हूँ। हमारे पास ग्रिप पे आ चुका है जी। यहाँ से ये देखेंगे ये 4 और 6 अर्थ है और 5 नंबर ETCS का फ्यूज़ है जो थ्रॉटल इलेक्ट्रिक थ्रॉटल कंट्रोल को ऑन कराता है। तो ये देखें इसमें 4 नंबर, ये 4, ये 5 और 6 है। यहाँ पर जो वो यहाँ 5 है इसमें प्लस आना चाहिए और ये 4 और 6 में हमारा ग्राउंड आना चाहिए। तो ये भी आपको चेक कराता हूँ जी। इधर ये आप देखेंगे तो ये हमारा ग्राउंड हो गया। 5 नंबर यहाँ हमारा आगे करंट, तो ये करंट है और ये हमारा जी ग्राउंड है फिर। तो ये भी कनेक्टर हो गया। अभी हम जाएंगे जी E45 में, इसमें 5 और 3 ये हमारी करंट है, ये भी मैं चेक कराता हूँ आपको। कनेक्टर में हमारा 5 और 3 ये ग्राउंड है, 5 और 3 यहाँ पर मैं ग्राउंड लगाऊंगा। ये देखेंगे इसमें 3 और 5 जो है वो ग्राउंड की वायरें हैं। यहाँ से मैं लगा के आपको चेक कराऊंगा ताकि कोई कन्फ्यूजन ना रहे। यहाँ से जी ये ग्राउंड हो गया। 3 नंबर, 4 और 5, ये 4 और 5, ये 4 और 5 ये देख रहे हैं, इसमें भी हमारा ओके हो गया। अभी E7 जो है, E7 कौन सा, E7 ये ग्रिप है, इसमें 7 नंबर सिर्फ हमारा ग्राउंड है। तो E7 में मैं आपको चेक कराता हूँ। E7 में आप देखेंगे सेंटर में ये जी 4 वायरें हैं। तो यहाँ से आप देखेंगे तो 4 वायरें किस हमारे कनेक्टर में आ रही हैं सेंटर में। ये सारा का डिज़ाइन देखें जी, ये 4 वायरें इसके सेंटर में आ रही हैं। इसमें कौन सी नंबर है, 7 नंबर वायर है। ये आपको चेक कराऊँगा जी। 1 2 3 4 5 6 और 7 ये ब्राउन कलर की वायर है, इसमें मैं लगाता हूँ जी। ये आप देखें ये 7 नंबर में ब्राउन मैंने लगाया हुआ है, तो इसमें भी ग्राउंड हमारा आ रहा है। तो हम ये देखें A6 E6 और ये जो है E8 है, ये E45 बनेगा इधर। और ये जो आप देख रहे हैं E8 और E7 ये सारी करंट वगैरह हमारी ओके है। 1 2 3 4 और 5, चारों पाँचों में जितनी सप्लाईज आनी थी वो मैंने आपको चेक करा दिया। इसमें आ रही हमारे कैन भी आ रहा है, लेकिन फिर भी हमारी गाड़ी डायग्नोज नहीं हो रही इस कंप्यूटर में। अभी जो मसला आ रहा है इसके ECM में आ रहा है, तो इसका ECM बाहर निकालते हैं। और अभी मैं इसका ECM एक मरतबा सारे कनेक्टर लगाता हूँ और एक बात आपको चेक कराता हूँ। इधर तो मैंने लगाए हैं, एक चीज़ आपको चेक कराता हूँ। तो और देखें मैं गाड़ी का स्विच ऑन करूँगा तो यहाँ पर P&D की लाइट भी नहीं ऑन होगी और चेक इंजन लाइट भी नहीं आएगी। तो जब भी कंप्यूटर का इशू या आएगा या वायरिंग का इशू आएगा तो ये चेक लाइट और ये P&D की लाइट्स नहीं आएंगी, तो गाड़ी हमारी डायग्नोज नहीं होगी। ये आप देखेंगे। तो अभी मैं डायग्नोज फिर कर रहा हूँ, लेकिन ये कंप्यूटर ECM ECT गेयर का और ये रिडार का और ये यूरोपियन है, क्योंकि मेरे पास ये अमेरिकन गाड़ी है तो इसमें आता है यूरोपियन OBD डायग्नोस्टिक। ये EOBD जो लिखा होता है यूरोपियन OBD डायग्नोस्टिक, ये उन गाड़ियों में आता है। तो अभी ये भी नहीं हो रहा है, ये आप देख रहे हैं। तो अभी एक दो चीज़ और बाकी है, वो भी आपको चेक कराता हूँ। वायरिंग मैंने आपके सामने चेक कराई है, इसके जो जितनी भी इसकी करंट्स आनी है वो मैंने आपको चेक कराई है इसमें। तो अर्थ वगैरह भी चेक कराई है, लेकिन एक दो चीज़ अभी बाकी है, वो भी आपको चेक कराता हूँ और आपको दिखा देता हूँ कि इधर जो हमारा एरर है ये सेम है। इसमें देखें ये डायग्नोज गाड़ी नहीं हो रही। एरर एक आ रहा है, ये आपको चेक कराता हूँ। स्टीयरिंग लॉक ऑन लॉक वेटिंग टाइम ओवर, ये भी अगर एरर आ रहा हो तो आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। लेकिन उसके लिए ये होता है कि चेक इंजन गाड़ी की आती है, गाड़ी डायग्नोज होती है, इंजन में डायग्नोज होती है, लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं होती। लेकिन इसमें देखेंगे हमारी गाड़ी डायग्नोज ही नहीं हो रही, इसके ECM में गाड़ी डायग्नोज नहीं हो रही। यहाँ से मैं देखें प्रेस करूँगा तो लाइट भी ग्रीन हो रही है, लाइट आप देख रहे हैं ग्रीन हो रही है, लेकिन गाड़ी स्टार्ट इसलिए नहीं होगी क्योंकि P&D का सिग्नल ही नहीं जाएगा, गाड़ी ECM स्कैन ही नहीं होगा, तो फिर ये मुकम्मल सर्किट जो है वो काम ही नहीं करेगा। एक और वायर मैंने मिस की है, अभी मैंने चेक किया दोबारा, तो ये 13 नंबर भी हमारी येलो कलर की वायर है, इसमें भी प्लस है। तो ये देखेंगे ये A6 ग्रिप है हमारा। देखें 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ये देखेंगे ये येलो कलर की वायर आपको दिख रही होगी, येलो कलर की वायर। या इधर मैं लगाऊंगा तो आप देखेंगे मेरा टेस्टर, इधर मैं आपको लगा के चेक कराता हूँ। ये इग्निशन ऑन करना पड़ेगी आपको, इग्निशन ऑन करेंगे तो इधर भी करंट आएगी। देखें एक इसकी 17 नंबर ये इग्निशन है, ये इग्निशन है, एक 13 नंबर ये इग्निशन है। ये मैं इधर मैं लिख देता हूँ इग्निशन। तो ये हमारी इग्निशन है जी। अभी वायरिंग सारी ओके आपके सामने मैंने चेक करा दी है, अर्थ करंट सब इस वायरिंग के मुताबिक, यहाँ से आप स्क्रीनशॉट भी इसका ले सकते हैं, सारा कुछ इसमें ओके आ रहा है। कैन की वायरिंग भी आ रही है लेकिन भी डायग्नोज नहीं हो रहा। एक चीज़ और आपने चेक करनी है, देखिए ये मेरे पास एक कॉइल का ग्रिप है, ये आप देख रहे हैं,
इसमें 4 पिन है, एक इग्निशन है, 4 नंबर इसका ग्राउंड है और 2 जो नंबर वायर है ये हमारी इग्निशन फीडबैक की है, IGF की और IGT की। IGF ये है, इस पर हमारे 5 वोल्ट आने चाहिए इग्निशन ऑन पर। तो देखें मैं इग्निशन ऑन किया हुआ है, अभी इग्निशन मैंने देखें ऑन किया हुआ है, इग्निशन ऑन है मेरा। यहाँ से देखें मैं आपको थोड़ा चेक करा देता हूँ जी। देखें 1 नंबर 12 वोल्ट, 4 नंबर ग्राउंड, 2 नंबर आप चेक करेंगे तो ये ग्राउंड आ रहा है, यहाँ ग्राउंड नहीं आना चाहिए, यहाँ 5 वोल्ट आने चाहिए हमारे। तो ये देखें ये बिल्कुल ज़ीरो है, यहाँ पर ये हमारा जो है 5 वोल्ट आने चाहिए, हमारे 5 वोल्ट इधर नहीं आ रहे। तो अभी हमारी और जो है फॉल्ट इंटरेस्टिंग हो गया। अभी हम इसके 5 वोल्ट की जहाँ जहाँ जिस सेंसर पर चाह रहे हैं वो भी हम चेक करने हैं जी। एक सेंसर इसका फ्यूल प्रेशर रेल सेंसर है जिस पर इसके 5 वोल्ट जाते हैं। तो इस गाड़ी में अक्सर वो शॉर्ट होता है। तो ये देखेंगे ये कहाँ जा रहा है जी, ये देखेंगे ये C है, 29 नंबर वायर और 31 नंबर वायर, 31 और 29 ये है। तो ये C ग्रिप है, ये कहेगा C लिखा हुआ है, C कौन सा ग्रिप है, C ये देखें C ये ग्रिप है जी, E45 ये ग्रिप है। इसमें देखेंगे 3 वायरें हैं, 1 नंबर इसकी ग्राउंड है, ये आप देख रहे हैं E2 की वायर ये ग्राउंड की है, और ये 2 वायरें हैं, इसको हम यहाँ से ECM पे कट करते हैं और कट करने के बाद गाड़ी को डायग्नोज करते हैं। क्योंकि मैंने आपको चेक कराया कि हमारी गाड़ी बिल्कुल ना डायग्नोज हो रही है ना क्रंक कर रही है, डायग्नोज ही नहीं होगी तो क्रंक कैसे करेगी। तो ये मैं इसकी 2 वायरें कट करता हूँ क्योंकि मैनिफोल्ड खोलना पड़ेगा इसका, तो उससे बेस्ट यही हल है कि मैं इधर से कट करता हूँ और बाद में उसको ज्वाइंट करेंगे। अभी मैं आपको गाड़ी पर लेके चलता हूँ, ये मैंने लिख लिए हैं देखें। C ये वायर है, यहाँ जो कनेक्टर जा रहा है ये E45 इसका कनेक्टर है, 29 नंबर और 31 नंबर। ये मैं जाके यहाँ कट करता हूँ और कट करके इसको डायग्नोज करके चेक करते हैं। ये देखेंगे मैंने दोनों वायरें जो है 31 और 29 नंबर दोनों वायरें यहाँ से काट दी हैं सिर्फ चेक करने के लिए, बाद में हम इसको लगा देंगे। तो अभी मैंने कट की हैं, अभी इसको मैं टर्मिनल यहाँ से लगा देता हूँ जी एक बैटरी का, और ये जी मैंने इसको लगा दिए। अभी गाड़ी डायग्नोज करते हैं चल के। तो अब मैंने जो आपको फॉल्ट चेक कराया उसमें बहुत सारी चीज़ें थी, इसमें अर्थ से करंट से वो सारे आपको चेक कराए स्टेप वाइज आके। अगर कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो इस तरीके से आप पहले उसको चेक करें, क्योंकि कैन की वायरिंग ओके थी तो लास्ट कम्युनिकेशन का एरर आ रहा था, लेकिन कैन की वायरिंग ओके थी। कैन की वायरिंग ओके थी तो इसका मतलब है कि कोई और प्रॉब्लम होगी। और मैंने चेक की है तो इसमें आप देखेंगे इसमें इग्निशन भी ठीक था, इसमें हमारे अर्थ ग्राउंड भी सब ओके थे। और उसके बाद जो चीज़ रह जाती है अगर इस तरह का प्रॉब्लम हो तो फिर आपने ये चीज़ें आपने जो 5 वोल्ट जाते हैं अक्सर सेंसर शॉर्ट हो तो तब भी इस तरह का प्रॉब्लम आता है। मैं इसको डायग्नोज करता हूँ हाई पर। देखें पहले हमारा ECT डायग्नोज नहीं हो रहा था, ECM डायग्नोज नहीं हो रहा था, ये आप देख रहे हैं ये डायग्नोज नहीं हो रहा था, और यूरोपियन OBD डायग्नोज नहीं हो रहा था। देखिए 4 कंप्यूटर्स यहाँ पर डायग्नोज नहीं हो रहे थे, तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह ये सारे डायग्नोज हो रहे हैं। मुकम्मल डायग्नोज होता तो मैं फिर आपको चेक कराता हूँ। देखेंगे सारे डायग्नोज हो रहे हैं, लेकिन इधर भी पावर सोर्स में एक इसका लॉक का इसका एरर आ रहा है, तो ये मैंने अभी रीसेट की है। तो उसको बाद में देखते हैं। सबसे पहले जो इसका फ्यूल प्रेशर सेंसर है वो रिप्लेस करते हैं, गाड़ी हमारी डायग्नोज होगी। इसका मैनिफोल्ड ओपन करते हैं और जिधर लगा हुआ है वो भी आपको चेक कराता हूँ। तो इसको हम गाड़ी को बंद करते हैं जी इधर से। आप देख रहे हैं इसका मैंने ऊपर किया मैनिफोल्ड, ये देखेंगे तो ये जी हमारा प्रेशर सेंसर लगा है, ये इसका कनेक्टर है और ये हमारा प्रेशर सेंसर है ये वाला। ये देखेंगे मैं थोड़ी लाइट ऑन करता हूँ ताकि आपको सही दे। ये इसका लगा हुआ है जी प्रेशर सेंसर। तो अभी इसको मैं बाहर निकालता हूँ। सेंसर मैंने निकाल दिया, ये आप देखेंगे तो इसकी हालत ही पहले देखें बहुत ज़्यादा पतली हुई पड़ी हुई है। यहाँ से इसकी जो सिलिकॉन वगैरह लगी होती है वो सारी नीचे चली गई है। तो ये शॉर्ट हो चुकी है सेंसर, जिस वजह से हमारा जो 5 वोल्ट वाला सर्किट है वो शॉर्ट हो जाता है। और ECM वो EEPROM से आते हैं इसके सिग्नल्स, वो शॉर्ट हो जाते हैं और अभी इसका ECM जो है वो फिर कम्युनिकेशन ही लास्ट कम्युनिकेशन हो जाती है। तो ये सेंसर बदलते हैं इंशाल्लाह और चेक करते हैं अपनी गाड़ी को जी। तो सेंसर हमारा आ चुका है, ये आप देख रहे हैं फ्यूल प्रेशर सेंसर। तो लगाने से पहले जो इसकी पावर सप्लाईज़ हैं वो आपको चेक कराऊंगा। तो ये आप देख रहे हैं इसकी तीनों वायरें हैं, जो वायरें आ रही हैं कंप्यूटर से आ रही हैं, ECM से डायरेक्ट। तो वायरिंग डायग्राम पहले मैंने आपके साथ शेयर की है इसकी प्रेशर सेंसर की। देखें 1 नंबर पर इसका ग्राउंड है, ये आप देख रहे हैं। 2 नंबर पर इसके 1.8 वोल्टेज हैं जो कि ECM से आ रहे हैं, और तीसरे नंबर पर इसके 5 वोल्ट है जो कि ये भी ECM से आ रहे हैं। और हमारे जो 5 वोल्ट थे ये हमारे शॉर्ट थे, जिस वजह से हमारा ECM डायग्नोज नहीं हो रहा था जी। तो प्रेशर सेंसर मैंने लगा दिया, अभी गाड़ी को हम स्टार्ट करते हैं। तो गाड़ी तो पहले मैंने डायग्नोज किया था, एरर वगैरह नहीं था, लेकिन फिर अभी दोबारा आपको चेक कराता हूँ। देखें इग्निशन इसको ऑन किया है और ECM आप देखेंगे स्कैन टूल मेरा, तो ये इसके 4 जो कंप्यूटर पहले डायग्नोज नहीं हो रहे थे वो हो रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी गाड़ी आप देख रहे हैं बिल्कुल ओके स्टार्ट हो रही है। और चेक इंजन लाइट नहीं है, P&D की लाइट्स भी आ रही हैं, और ECT पावर की पहले लाइट नहीं थी, अभी वो भी लाइट इसमें आ रही है। तो दोबारा आपको एक मरतबा इसका ECM में मैं डायग्नोज करता हूँ और चेक कराता हूँ कि इसमें कोई फॉल्ट वगैरह तो नहीं है।
तो अगर आपके साथ भी मसला आ रहा हो ECM में गाड़ी डायग्नोज ना हो रही हो, तो सबसे पहले ECM में आपने उसकी सारी पावर सप्लाईज, उसमें करंट्स, अर्थ और ये जो कैन की वो वोल्टेज है वो आपने चेक करने हैं। अगर वो सब कुछ हो गए हैं तो फिर 5 वोल्ट जो है वो रेफरेंस वोल्टेज आपने लाजमी गाड़ी में चेक करने हैं। अगर कोई भी सेंसर शॉर्ट होगा तो फिर भी आपका ECM डायग्नोज नहीं हो सकता, जैसा कि आपने इस वीडियो में देखा होगा। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।